हेलो दोस्तों, तो मेरे पास आज एक एलईडी टीवी रिपेयर होने आई थी। सैमसंग कंपनी की है और 25 इंच की एलईडी टीवी है ये। इसमें ख़राबी ये थी कि इसकी ऑडियो नहीं आ रही थी, तो मैंने ऑडियो ऐसी चेंज नहीं करी है, उसकी जगह पर मॉड्यूल लगाया है, आप देख सकते हो। तो ये मॉड्यूल लगाने के बाद प्रॉब्लम सॉल्व हो गई है। मैं आपको टीवी को चालू करके दिखाता हूँ। ये मेरे लिए वाओ, इट्स अ ग्रेविटी। वेरी नाइस, ब्यूटीफुल। लिखना नहीं आता है इसको। थैंक यू। I hope you like it. Yeah, it's wonderful. Thank you so much. Thank you. Thanks a lot. ये रख लीजिए। अर्चना जी को नहीं देना, ठीक है? नहीं। अनुष्का, आप आइए मंच पे। मुबारक हो, आपको मिलता है लिबर्टी लीप 7X की तरफ से ये शानदार एम्पर। सितारे ऐसे ही नहीं बनते, मेहनत करनी पड़ती है AM टू PM। शुक्रिया अनुष्का। तो अब मैं इस मॉड्यूल को सही तरीके से फिक्स कर दूंगा। तो मिलते हैं किसी और वीडियो में।